मेरा 48। आधे रहेगा यार उठाने का था, अभी गिरी हुई बढ़िया बता दिया था। तुम्हारा भी होगा खेत वगैरह। किसी जामुन के अच्छे रहते हैं मीठे। कौन से हैं? क्या नाम है खाली जगह पड़ी है, इसमें कुछ और लग जाए, जैसे गार्डन बन जाए अच्छा। तो इसका रख रखाव भी तो करना पड़ता है। यहाँ पर लगे हैं। देखे क्या किस के और इधर भी होंगे। इधर तो गुलाब का तो नहीं लग रहा।